दोस्तों ये वाला कनेक्टर का एमसीबी अभी बंद है, नीचे वाला कनेक्टर का एमसीबी चालू है। तो अभी हम लोग क्या करेंगे, ये वाला कनेक्टर का जो आपका नट है वो सब खोल लेंगे। इसमें 16 नंबर का एमसीबी यूज़ किया हुआ है, तो इसका हम अभी फेज और एक न्यूट्रल ले लेंगे, क्योंकि हमको यहाँ पर तीनों फेज का जो एमसीबी है, तो हमको सिंगल फेज का ही अभी पावर चाहिए, इसीलिए तो एक फेज और एक न्यूट्रल यहाँ से ले लेंगे। सावधानी से काम करना होता है। नीचे देखिए पावर है इसीलिए, और ऊपर आपका बास बार है। अभी दोस्तों आप देख पा रहे हैं न्यूट्रल वाला वायर हम कनेक्टर में लगा दिए हैं। अभी इसका वाशर और नट देके हैंड टाइट थोड़ा सा कर देंगे। अभी हम फेज वाला वायर कनेक्ट करेंगे। अभी इसको भी वाशर और नट देके हैंड टाइट कर लेंगे। क्योंकि हमारे पास अभी रेंज अवेलेबल नहीं है, तो हम लोग अभी प्लास से ही इस नट को टाइट करेंगे। ऊपर बस बार है, नीचे पावर है, इसलिए इलेक्ट्रिकल का काम करेंगे जब, तो सावधानी से कीजिएगा, सेफ्टी फर्स्ट। अभी दोस्तों हमारा कनेक्शन कंप्लीट हो गया है। दोस्तों ये वीडियो हम दोनों पार्ट में बनाए हैं। पहले वाला वीडियो का लिंक हम इसका डिस्क्रिप्शन में दे देंगे, आप लोग चेकआउट कर लीजिएगा।